नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं हूं आपके साथ अंजनी नीलेश ठक्कर। तो आज बात करेंगे वैदिक पंचांग के बारे में। उससे पहले मैं आप सभी से आग्रह करना चाहूँगी कि यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, नए आए हैं, तो हमारे चैनल हमारी सनातन संस्कृत चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो अब देख लेते हैं वैदिक पंचांग, जिसमें होंगी महत्वपूर्ण जानकारी। वैदिक पंचांग दिनांक 15 दिसंबर 2022, दिन गुरुवार, विक्रम संवत 2079, शक संवत 1944, आयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत ऋतु, मास पौष मास, गुजरात एवं महाराष्ट्र के अनुसार मार्गशीर्ष मास, पक्ष कृष्ण, तिथि सप्तमी 16 दिसंबर रात्रि 1:39 तक तत्पश्चात अष्टमी, नक्षत्र पूर्व फाल्गुनी पूर्ण रात्रि तक, एक विष्कंभ सुबह 7:31 तक तत्पश्चात प्रीति, राहु काल दोपहर 1:55 से शाम 3:17 तक, सूर्योदय 7:09, सूर्यास्त 17:58, दिशा शूल दक्षिण दिशा में। व्रत पर्व विवरण विशेष। सप्तमी को ताड़ का फल खाने से रोग बढ़ता है तथा शरीर का नाश होता है। ब्रह्मोत्तर पुराण ब्रह्मखंड। वैदिक पंचांग षडशीत संक्रांति 16 दिसंबर 2022 शुक्रवार को षडशीत संक्रांति है। पूर्णकाल सुबह 9:59 से शाम 4:23 तक। जप तप ध्यान और सेवा का पूर्ण 86,000 गुना है। इस दिन करोड़ काम छोड़कर अधिक से अधिक समय जप ध्यान प्रार्थना में लगाएं। षडशीत संक्रांति में किए गए जप ध्यान का फल 86,000 गुना होता है। पद्म पुराण। वैदिक पंचांग खांसी में अब ठंडी के दिन है, सर्दी की शिकायत होगी, खांसी व कफ की शिकायत होगी। दाएं नथुने से श्वास लिया और रोका, 1 से 1.25 मिनट श्वास रोका और मन में जप करो। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। फिर बाएं नथुने से श्वास निकाल दो। जिसको सर्दी है तो 4 से 5 बार करें, ज़्यादा नहीं। लेकिन सूखी खांसी हो तो वे लोग ये प्राणायाम ना करें। सूखी खांसी में घी के मालपुए बनाकर दूध में डुबो दो, 2 घंटे तक डूब जाएं, फिर वो मालपुए खा लो। सूखी खांसी में आराम होगा। श्री सुरेशानंद जी। वैदिक पंचांग हृदय रोग की सरल व अनुभूत चिकित्सा। 1 कटोरी लौकी के रस में पुदीने व तुलसी के 7-8 पत्तों का रस, 2-4 काली मिर्च का चूर्ण व 1 चुटकी सेंधा नमक मिलाकर पिएं। इससे हृदय को बल मिलता है और पेट की गड़बड़ियां भी दूर हो जाती हैं। नींबू का रस, लहसुन का रस, अदरक का रस, सेब फल का सिरका समभाग मिलाकर धीमी आंच पर उबालें। 1/4 शेष रहने पर नीचे उतारकर ठंडा कर लें। 3 गुना शहद मिलाकर कांच की शीशी में भर कर रखें। प्रतिदिन सुबह खाली पेट 2 चम्मच लें, इससे ब्लॉकेज खुलने में मदद मिलेगी। अगर सेब फल का सिरका न मिले तो पान का रस, लहसुन का रस, अदरक का रस व शहद प्रत्येक 1-1 चम्मच मिलाकर लें। इससे भी रक्त वाहिनियाँ साफ हो जाती हैं। लहसुन गर्म पड़ता हो तो रात को खट्टी छाछ में भिगोकर रखें। उड़द का आटा, मक्खन, अरंडी का तेल व शुद्ध गूगल समभाग मिला के रगड़ कर मिश्रण बना लें। सुबह स्नान के बाद हृदय स्थान पर इसका लेप करें। 2 घंटे बाद गर्म पानी से धो दें। इससे रक्त वाहिनियों में रक्त का संचारण सुचारू रूप से होने लगता है। 1 ग्राम दालचीनी चूर्ण 1 कटोरी दूध में उबाल कर पिएं। दालचीनी गर्म पड़ती हो तो 1 ग्राम यष्टि मधु चूर्ण मिला दें। इससे कोलेस्ट्रॉल के अतिरिक्त मात्रा घट जाती है। भोजन में लहसुन, किशमिश, पुदीना व हरा धनिया की चटनी लें। आंवले का चूर्ण, रस, चटनी, मुरब्बा आदि किसी भी रूप में नियमित सेवन करें। औषधि कल्पों में स्वर्णमालती, जवाहर मोहरा, पिष्टी, सावसरंग, भस्म, अर्जुन छाल का चूर्ण,
दशमूल, क्वाथ आदि हृदय रोगों का निर्मूलन करने में सक्षम है। स्रोत ऋषि प्रसाद। वैदिक पंचांग। वैदिक पंचांग संपादक अंजनी नीलेश ठक्कर। वैदिक पंचांग प्रकाशित स्थल सूरत शहर गुजरात। वैदिक पंचांग। तो अब यहीं पे मैं अपनी वाणी को विराम दूंगी। कल फिर मिलेंगे वैदिक पंचांग को लेकर, जिसमें होंगी महत्वपूर्ण जानकारी। तब तक के लिए नमस्कार।